अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं विन न्यूज़ और मैं हूं मीर ज़ीशान। खबर शामिल करते हैं नोडेरो की। वेल्डन नोडेरो पुलिस की बेमिसाल दबंग कार्रवाई। वेल्डन डीएसपी शाहजहान अली शाह, शाहिद हुसैन मेमन एंड नोडेरो आईसी सिटी खलील अहमद लिगारी एंड टीम। नोडेरो से कुछ अरसा पहले पुरस्कार नमूने मोटर बाइकें चोरी की गई थी, जो नोडेरो की पुलिस ने दबंग कार्रवाई करके वो मोटर बाइकें असल मालकान अली दोस्त नारेजो, अब्दुल करीम भुट्टो एंड खालिद मोहिल। नोडेरो पुलिस ने बाइकें असल मालकान को वापस देके ईमानदारी की मिसाल कायम कर दी। तफसीलात के मुताबिक नोडेरो की आवाम का कहना है कि हम नोडेरो की पुलिस पर बहुत फ़ख्र करते हैं। नोडेरो के डीएसपी शाहजहान शाह, एसएचओ शाहिद हुसैन मेमन एंड सिटी इंचार्ज दबंग खलील अहमद लिगारी ने नोडेरो में हर जगह अमन अमान कायम कर दिया है। कैमरा टीम के साथ मीर ज़ीशान, विन न्यूज़, नोडेरो।